हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं आप सभी ठीक होंगे। दोस्तों, आज आपको मैं ये बेस ट्यूब बजा कर दिखाने वाला हूं 4440 एम्पलीफायर से। डीसी एम्पलीफायर है, ट्रैक्टर वाली डेग है। दोस्तों आपको दिखा दूं मैं, देख सकते हैं यहाँ पर 4440 का ओरिजिनल बोर्ड लगा है इसके अंदर सेलकॉन का। यहाँ पर अगर आपको सही से दिख रहा हो तो यहाँ पर देख सकते हैं सेलकॉन का बोर्ड लगा हुआ है। 6 प्रीसेट लगे हुए आए थे इसके अंदर, जो कि मैंने हटा दिए हैं और उन्हें हटाकर बाहर बास टेबल का जो वॉल्यूम लगा दिए हैं। दोस्तों बहुत ही दिक्कत आती है, एक सा ही साउंड सुनना पड़ता है। किसी गाने में ज़्यादा बास होती है, किसी में कम होती है, ट्रिबल भी हिसाब से नहीं होती, तो सेट करनी पड़ती है दोस्तों। तो इसलिए बाहर निकाल दी बास टेबल। पहले इसमें वॉल्यूम था, ये कस्टमर की लगाई थी दोस्तों। प्रॉब्लम ये थी, इसके कार्ड जो है केबल बिल्कुल जो कनेक्ट नहीं हो पा रहा था किसी फ़ोन से। बाकी सब कुछ ओके था, चिप वगैरह सब चल रही थी। इतनी प्रॉब्लम आई थी कि ये कार्ड काम नहीं कर रहा था, हमने बदल के दूसरा डाल दिया इसमें। अब बात है वो दोस्तों, ये ओरिजिनल सेलकॉन का बोर्ड क्या बेस ट्यूब के 100 से 150 वाट के सब ऊपर को उठा पाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये स्पीकर इसके अंदर, सब ऊपर स्पीकर। और ये यहाँ देख सकते हैं उल्टी रखी है दोस्तों। क्रैकर कंपनी की जो है ये बेस ट्यूब है और इसका सर्किट ख़राब हो चुका है, बुरी तरह से डैमेज हो चुका है, कई बार रिपेयर हो चुका है, बहुत ज़्यादा टिकता भी नहीं है। तो इसलिए इसका जो सर्किट बाहर निकाल कर फेंक दिया और इसको सिर्फ अब 4440 बोर्ड पर ही बजाया जा रहा है। और आपको बताऊं दोस्तों, अगर आपका भी सर्किट ख़राब हो जाता है बार बार, तो आपको क्या करना है, कार का जो 4 चैनल का स्टीरियो होता है, जो आपकी डेग होती है दोस्तों, 40 वाट करके 4 जगह होते हैं, 160 वाट टोटल। तो वहाँ पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी ज़बरदस्त साउंड देगी उस डेग पर भी और कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों, गारंटी है, अच्छी बजेगी। वहाँ पर वो 40 वाट होता है और यहाँ पर देख सकते हैं ओनली 20 वाट, ठीक है, 20 वाट प्लस 20 वाट, तो टोटली 40 वाट हो रहा है मिला के। लेकिन 20 वाट ही आउटपुट मिलेगा हमें और 20 वाट से ये स्पीकर बेहतर बज रहा है, क्योंकि दोस्तों 4440 का ओरिजिनल बोर्ड है सेलकॉन का। इसकी जो प्राइस 500 से 550 के बीच होती है। तो इसका जो साउंड है वो सुनिए, कितनी अच्छी क्वालिटी इसके अंदर साउंड की है। आप अगर सब ऊपर स्पीकर लगाते हैं, साथ में एक ट्विटर लगा रखा है यहाँ पर JSB कंपनी का, 2 PF लगे हैं, ठीक है। तो मैं आपको साउंड सुनाता हूँ, वीडियो बने रहें। वीडियो अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दें। गाना प्ले कर लेता हूँ मैं, वॉल्यूम बढ़ाता हूँ। दोस्तों बीट देखना कितनी प्यारी आती है, नॉन कॉपीराइट सॉन्ग हो जाए है बेस वाला।